अस्सलामुअलैकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू अनदर ऑसम वीडियो। तो दोस्तों आप देख रहे हैं अपना फेवरेट यूट्यूब चैनल। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम जो पीसी बिल्ड करने वाले हैं उसका बजट है 30,000 रुपीज़। तो दोस्तों इस बजट में हम कोई बहुत ही ज़्यादा गेमिंग पीसी तो नहीं बना सकते, क्योंकि आपको पता है कि आजकल पीसी कंपोनेंट्स की प्राइसेस कितनी हाई हो चुकी हैं, इसलिए। लेकिन फिर भी हमारे इस बजट में आराम सुकून से एक अच्छा और डिसेंट गेमिंग पीसी बन जाएगा, जो कि हमारे नॉर्मल सी और अच्छी गेमिंग और वीडियो एडिटिंग वगैरह, अगर आपको यूट्यूब वगैरह का चैनल स्टार्ट करना चाहते हैं या एडिटिंग का काम न्यू है एडिटिंग में, तो दोस्तों आप इस पीसी पर आराम से कर सकते हैं। इसके अलावा ये पीसी बिल्ड फ्रीलांसर जो हजरात हैं उनके लिए तो बहुत ही बेस्ट है। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है आपको मेरी वीडियो पसंद आएगी। अगर वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ में इस बेल के आइकन को लाजमी से दबा के ऑल पर नोटिफिकेशन को कर दें, ताकि हमारे आने वाली हर न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। तो दोस्तों ज़्यादा बोर नहीं करता, चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों 30,000 के बजट में मैंने जैसा कि आपको बताया कि एक बहुत हाई नहीं लेकिन डिसेंट सा हमें मिल जाएगा पीसी। अगर हम लॉकडाउन से पहले ये पीसी लेते तो ये हमें कुछ 24 से 25 हज़ार के दरमियान या मैक्सिमम भी जाता, तो हमें 24 हज़ार तक ही जाना था। लेकिन जैसा कि आपको पता है कि बहुत हाई प्राइसेस हैं, इसलिए मैं फिर भी कोशिश करूँगा कि आपको अच्छे से अच्छा और सस्ता कंपोनेंट बता सकूँ। तो दोस्तों सबसे पहला कंपोनेंट जो हमारे पीसी के लिए बहुत ज़रूरी है वो है हमारा मदरबोर्ड। तो दोस्तों मदरबोर्ड के केस में हम इसमें यूज़ करेंगे एक नॉर्मल मदरबोर्ड, नॉर्मल लेकिन बहुत ही अच्छा मदरबोर्ड। तो वो मदरबोर्ड होगा H6M1E। अबे साले जब ये एक बहुत ही अच्छा मदरबोर्ड है। इसके अलावा आपको अगर आप कोई पीसी लेते हैं तो कस्टम पीसी में आपको कोई भी नॉर्मल सा इंटेल का 4 स्लॉट्स वाला मिल जाएगा। अगर प्रोसेसर की बात करें तो प्रोसेसर के केस में हम इसमें i5 सेकंड जनरेशन का प्रोसेसर यूज़ करेंगे। आप इसमें कोई भी मॉडल ले सकते हैं, 2400, 2500 या 2500 के, जो भी आपको अच्छा लगे और जो भी आपको रिजनेबल और अच्छी प्राइस में मिले वो आप इसमें ले लें। इसके बाद अगर रैम की बात करें तो रैम के केस में हम इसमें यूज़ करेंगे 8 GB की DDR3 रैम, क्योंकि हम i5 का जो सेकंड जनरेशन है वो DDR3 को सपोर्ट करती है, इसलिए हम इसमें 1600 मेगाहर्ट्ज़ की 8 GB DDR3 की रैम लगा लेंगे। और अगर रैम की प्राइस की बात करें तो ये आपको आराम से 3500 या 4000 तक कहीं से भी मिल जाएगी, अच्छी कंडीशन में, अच्छी क्या न्यू कंडीशन में मिल जाएगी। और अगर पावर सप्लाई की बात करें तो पावर सप्लाई के केस में हम इसमें यूज़ करेंगे 450 वाट की 80+ की पावर सप्लाई। ये भी आपको आराम से 3 से 4 हज़ार के अंदर मिल जाएगी। इसके बाद अगर हार्ड डिस्क की बात करें तो हार्ड डिस्क के केस में हम इसमें यूज़ करेंगे 500 GB की WD की 500 GB की हार्ड डिस्क। तो हार्ड डिस्क हम इसमें कोई भी SSD तो ऐड नहीं कर सकते, क्योंकि आपको पता है कि हमारा बजट बहुत ही टाइट है, इसलिए SSD की प्राइसेस भी बहुत हाई हैं। हम इसमें 500 GB की हार्ड डिस्क ऐड कर लेंगे, जो कि आपको आराम से 1300 या 1400 रुपये की मिल जाएगी। अब बात करते हैं अपने पूरे पीसी के सबसे मेन कंपोनेंट के बारे में, जो कि हमारा ग्राफिक कार्ड। तो दोस्तों ग्राफिक कार्ड में मैं आपको 2 ग्राफिक कार्ड बताऊंगा, जो भी आपको फिर अच्छा लगे और जो भी आपको ज़्यादा अच्छा और रिजनेबल प्राइस में मिले वो आपको ले लेना है। तो सबसे पहले जो मैं आपको ग्राफिक कार्ड वो बताने जा रहा हूँ वो है GTX 750 Ti। मैंने अपनी पिछली बिल्ड जो 20,000 की बिल्ड थी उसमें भी आपको GTX 750 बताया था, लेकिन वो 750 था, ये 750 Ti है, ये उससे थोड़ा सा ऊपर वर्जन है। तो दोस्तों इस ग्राफिक कार्ड की पूरी स्पेसिफिकेशन आपको सामने स्क्रीन पर शो हो रही होगी। 750 Ti इसकी वी रैम जो है 2 GB की इसकी वी रैम है, DDR5 है 1 to 8 बिट, और इसकी पूरी स्पेसिफिकेशन आपको वीडियो को पास करके यहाँ पे देख सकते हैं। मैं ज़्यादा डिटेल में नहीं जाता क्योंकि वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। इसके बाद जो दूसरा GPU मैं आपको बताने जा रहा हूँ वो RX 560, वो भी 2 GB, ये भी 2 GB का ग्राफिक कार्ड है, लेकिन क्योंकि इतना मशहूर ग्राफिक कार्ड नहीं है, बहुत कम लोग इसको जानते हैं,
तो ये भी अपनी प्राइस के हिसाब से बहुत ही बेस्ट ग्राफिक कार्ड है। और जो मैंने पहले आपको बताया GTX 750 Ti, वो आपको आराम से कोई अच्छी जगह से अगर आप लेंगे, आपका कोई जानने वाला हुआ, तो आपको आराम से 12,000 या 13,000 तक मिल जाएगा। और अगर ये RX 562 GB की बात करें तो ये भी आपको 14 से 15,000 के अंदर अंदर आराम से मिल जाएगा। इन दोनों की स्पेसिफिकेशंस आपको स्क्रीन पर शो हो रही होंगी। आप वीडियो को मैं फिर आपको कहता हूँ पॉज करके देख सकते हैं, फिर आप ये ना कहें कि कोई अपने पास से ऐसी बता दिया। कोई चीज़ मैं आपको अपने पास से नहीं बताना चाहता, इसलिए आप ये सारी चीज़ें आप इसकी चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों अब आप ये कहेंगे कि ये पूरा पीसी तो बन के आप में इसको रखेंगे क्या? कोई ऐसी वो जो टेक्निकल खालिद साहब ने जिस तरह वो दीवार पे लगाए हुए वैसे ही लगाएंगे, लेकिन क्योंकि वो तो बहुत बड़े यूट्यूबर हैं, वो लगा सकते हैं, हमारे अंदर तो इतना दिमाग नहीं है। तो दोस्तों हम एक आम सा सिंपल सा कैबिनेट लेंगे जो आपको आराम से 800, 1000, 1200 रुपये तक मिल जाएगा। तो ये कैबिनेट और ये पूरा पीसी हम उसमें बिल्ड कर लेंगे। तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो। मुझे पूरी उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दें और दोबारा से कहता हूँ कि चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हमारे आने वाली हर न्यू वीडियो को नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। और अगर आप इसी तरह की और वीडियोस, मेरी जो दूसरी वीडियोस हैं वो भी देखना चाहते हैं तो उनका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वो भी ज़रूर से चेकआउट कर लीजिएगा। और ये पूरी सीरीज़ मैं बनाने लगूँ तो स्टे ट्यून्ड। अल्लाह हाफिज़। मित्तरां दा नाम चले तेरे शहर नी, जट नीरी